तरानुम प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। तरानुम कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। तरानुम प्लीज़ पिक अप द फ़ोन, समवन इज़ कॉलिंग यू। तरानुम जी प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है अदील और मैं लिख कर आया हूँ तरानुम नाम की रिंगटोन। तरानुम आपको रिंगटोन कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप भी तरानुम नाम की रिंगटोन की तरह अपने नाम का कोई भी रिंगटोन बनवाना चाहते हैं या किसी और नाम का रिंगटोन बनवाना चाहते हैं तो मेरे चैनल F9 रिंगटोन को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा।